जै हो आट्ना नागनात की पार्वति पती भोले नात की इनकी क्रिपाथा है प्राणी सब संतों की है ये वाणी पाप शाप उप राज जनम के मिट जाते इनके दर्शन से दुख दरित्र निरधनता सारी मिट जाती तन की बीमारी मुक्ति शक्ति भल बुद्धि के दाता नागनात है भाग्य विदाता अध्या नागनात को चारे सुख संतों श शांती सब पाएं जो इनके दर्शन को आएं इसके सभी तष्ट मिट जाएं ओठा नागनात की गरिमा बहत बड़ी है इनकी महिमा ओठा नागनात की गाथा सुनकर पापी भीतर जाता नागनात की अम्रतवानी सुनो ध्रान से जग के प्राणी आज तुमें हम कथा सुनाएं ओठा नागनात कब आएं महाराष्ट में जिलाएं गोरी यहां धर्म है प्रेम की बोले यही क्षेत्र है मराठ वाडा ओठा गाव है जिसमें न्यारा नाग जाती के रोग यहां पर कमें बसे थे इसी भूमी पर ये था हना भयानक जंगर रुशी मुनी लाक्षस सबका स्तर जीव जंत विश्दर ते इसमें शेर वाग जीता ते वन में सबका अपना अपना जीवन जुम रहा था हरा भरावन ताल तलईया बड़े सरोवर पानी का था स्षोत यहां पर छोटी बड़ी पुटी आश्रम में थे तपसी तप में यहां मगन थे यग्यहवन पूजा होती थी यह मजोती हर दम चलती थी तैसे वाता वरण में हर प्रकार के लोग चितने सचन थे यहां उतने दुरजन लोग साधू संत हरी ध्यान लगाये दूष्ट राक्षस उन्हे सताये राक्षस गण क्या चारी थे यूट पार्टनर संहारी थे प्राक्षस यक्न नष्ट कर देते प्राणत पस्वी के हर लेते तप पूजा में विक्न डालते हवन कुंड में जल उचालते बांद जने उसे चोटी को वो खसीट देते तपसी को हाथ बाब तोड़ा जाता था गायल कर छोड़ा जाता था लहु लुहान का पस्वी होकर प्राण क्याग देते थे रोकर जीवन जीना बड़ा कटिन था सर्चन लोगों पर दुर दिन था खिर भी जीवन जीते जाते हर हर शिव शिव चपते जाते सब के मन विश्वास डलता शिवताई का नाम नहीं बलता कभी खबर लेंगे त्रि पुरारे मिट जाएगी विपदा सारे किसी आस में चलती सांसे शिव परति की हुई की आंके कब क्या हो कोई ना जाने सब कुछ होता है अन जाने समय घड़ी पल चिन जब आए कोई चमतकार हो जाए बन जाता है एक बहाना कोनी को पड़ता है आना खुंदला को राचट जाता है प्राणी का दुख कट जाता है किसी तरा वो दिन भी आए पाँच पांडव वन में आए उनके साथ गाएक प्यारी संद संद चलती हो बेचारी वन में सरवर तट पर आए तेरा अपना वही जवाए कहरा सरवर शीतल चलता मन को भाया अतिनिर्मल था इसी तरा वो दिन भी आए पाँच पांडव वन में आए उनके साथ गाएक प्यारी संद संद चलती हो बेचारी पांडव सब करने लगी प्रिक्षत ले विश्रा कवन सुगंदित पह रहा मिला उने आरा सरवर नाम अमर्दक प्यारा जिसमें थी अमृत जल थारा पावन शुत्त श्वेत चल वैसे चन्र किरण हो उज्वल जैसे एक किनारे पर से मार था जल की रोके हुए धार था जब जब हवा कहीं टकराये हरा हरा से वार लहराये जल से करें ती रोल हमेशा लहरे बन जाती थी रेखा ध्यान मक्न होकर सब पांड़ देख रहे थे जल का पलगव प्रकृति छटा मन मोहर ही थी भड़ी रास्ता जो हर ही थी इनकी गाये हो गई प्यासी जान गए पांड़ बनवासी गाये सरोवर तट पर लाये मही छोड देरे पर आये पिया गायने जी भर पानी प्यास पुझाई जल से अपनी बीच सरोवर में जब देखा पानी उबल रहा ये कैसा चल में खुसी उस चग आली खुर से वो ये वस्त टकराई गाय देवती क्रिपा पात्र है परमपुनी तर वो सुपात्र है आत्म शक्ति का उसे घ्यान है तिसे लिए बावन महान है उसे घ्यान हो आया उस पर उबल रहा है कैसे ये जल जैसे कोई शिशु चिल लाए माता उसको दूद पिलाए जैसे कोई पुझारन आये शंबूलिंग पर दूद चड़ाए वही ठंग गवनी अपना रा अपनी दन से दूद गिराया दूद गिरा के बाहर आये तट पर आके करे जमाये हति प्रसंचित पड़े दिखाई जैसे कोई दित गर आये देख रहे थी पाड़ गवनाता का का सोच रहे मन में सभी कुझ तो है उस दाव धर्मराज ने कहा सहोदर कोई दिव शक्ति है उस दर चल में कोई दिव बसा है की चल में वो कहीं दसा है जितना उबर रहा है उपर उतना उबल रहा है जल सर गाल ग्यान की कोश है भाई इसी लिए वो दूद गिराई भीमराज तुम गदा उठाओ जाओ जल को दूर हटाओ करो प्रहार कीच के जल पे भट जाएगा जल दोपल में जल से खाली कर दो ये सतर दिखलाई दे सरवर का तर क्या है वहां पड़ दिखलाई गाय किस लिए दूद गिराई भीम देव ने गदा उठाया जल पर पहनी गदा गिराया तीन प्रहार किया उस जल पर दूर हट गया सब जल पट कर तल से बही रक्त की धारा लाल हो गळा वो जल सारा तल में एक शिवरिंग थसा था की चर में वो वहां पसा था चोट गदा की सहना पाया रुद्र उसी से बह कर आया धीम देव पानव कब राये सूच रहे क्यों गदा चलाए कोई राह न उन्हें सुझाए कैसे रख तक बंद कराए धर्मराज सब को समझाए ये सब शिव शंकर करवाई सब मिल करके करिये पूजा किसके सिवा उपाय न दूजा सब अभिशेक किये उस चल से रक्त थम गया दो ही पल में वेद मंत्र शिव रुद्रा चाई मिल कर वहां पड़े सब वाई पेल पत्र पूलो कार पड़े सबने किया शंभु आराधन बनवाए पांडव वहां मंदिर एक विशान भोने ने दर्शन दिया सब को किया नियाल तीन जदा जोकदा चली थी तीन पेंडिया वहां मिली थी खांडेश्वर कनकेश्वर देवी मैया पद मावती वहां थे मंदिर तीन और बनवाया सब को स्था पित्र ये करवाया प्राण प्रतिष्ठा सब की करके चले बांडव शेश चुका के ये शिवलिंग स्वयम भुभक्तो प्रगटा स्वयम चीर धरती को शिव की सारी शक्ती है इसमें शिव की जोति समाई इसमें ये शिवलिंग बड़ा वरदानी इसमें बसे हुए शिवदानी खक्तों का विश्वास है जैसा तुम्हे सुनाते हैं हम वैसा दक्ष प्रजापति अग्यर चाये शिव को वहां नहीं बुलवाये शिव की बात सती ना मानी नई हर जाने की हट थानी सती पिता के घर पे आई बहनों से अपमानव पाई पिता दक्ष ने किया ना दर्दी शिव का आसन नहीं वहां पर मंडब में सब देव विराजे केवल भोले नहीं वहां पे विता दक्ष से प्रश्न उठाया मुझे मंत्रन क्यों ना आया जितने थे अप शब्त कोश में विता दक्ष ने कहा क्रोध में शिव मरखट पर रहने वारा नर्मंडों की पहने माला नंगध रंग दिगंबर चोगी पाखड भांग धतूर कभोगी उसको कैसे मैं बुढवाओं अपनी किजसत धूल मिलाओं देवों का समाज ये देखो इसमें कहां पवेवो सोचो इसके लिए उचित वो दर है बरपरवत शमशान जिधर है पार्वती से नास की शिव का ये अपमा नैनों से असु बही किया शंभ का जाय पार्वती बोली ए राजन अब तुम हुए कोप के भाचन फिताश के ते राज आए पति अपमान सहाना जाए कौन देव है इसमेभारी महादेव है वोत्रि पुरारी उनके आगे सब है छोटे तीन लोग उनके पगभोते शिव की महिमा गर्मा जानो गिर जाके पति को पहचानो अब बिनाश आ गया तुम्हारा कापेगा प्रम्हांड यसारा कोई तुम्हे बचाना पाए अपना काल स्वयम बुलवाए शिव का ग्रोत प्रलै है राजन ख्षण में करते स्रुष्टि विसरजन अब एतन क्या शिव तक जाए अवन कुंड में यही समाए अगनि देव सतन को जारो शिव निंदक को बोले मारो हवन कुंड में सती समाए अपनी काया स्वयम जनाए हाहा कारम चाच होरी सती जल गए सुने अगोरी यग्यग भूमी पर भोले आए नैनों में नाक्रोध समाए दक्षस सुर के गरतन काटा जितने देवत सब को डाटा सती दाह वियोग दवारी चले देह लेकेत पुरारी विष्ण सुदर्शन चक्र उठाए सती देह पर उसे चलाए खटकर अंग गिर कैसारी दुखी हो गए शिवत्र पुरारी शिव वियोग में चलते चलते इक दिन आये इसी सल पे सुन्दर सरवर नाम अमर्दक देके वोले वहीं गए रुक जल में वहीं समाधी नगारी महा सती को शर्धान जल दे शिव वहर आये नहीं जल में गए समाधी परिये कशिव निंग को शिव ने दिया बिठाः वर देने की शक्ति समाधी शिव ने उसमें जोती जगाती वक्ति शक्त से दिकाता था कुवा लिंक शिव भाग विधाता कई युगों तक जल के अंदर वो शिव लिंग पढ़ा था दबकर जब पांडव बनवास पतारे प्रेरत किये उनेत पुरारे चल कर वो इसवन में आये सरवर तीरत कान में जाये शंकर वो ने दिवाया थी पांडव पर उनकी छाया थी पांडव द्वारा ही हो ना था शंबुरिंग बाहर आना था इसको जो तिर दिन सब कहते भक्त यही विश्वा सह करते श्रत्ता भक्ती भक्त कभारी जो आये है इनके द्वारी तुख तरित्र सब दूर हो गए सुख से सब भरपूर हो गए यह शिवलिंग चमत्कारी है इसकी महिमा जगन्यारी है रही राक्ष से नारी दारुका दारुक राक्षस उसका वति था पार्वत की वरदानी थी वो इस जंगल की वरानी थी वो रानी का पति अत्याचारी दुखी हो गई जनता सारे दोनों मिलूत पात मचाए साधू संत को बहुत सताए लूट मार हलताए करना शीलहरन ना किसी से डरना शिवभक्तों की पकड़े टोडी उन्हे सताए किये ठिटोडी ओनम शिवायका ये नारा सभी किये मिलके जयकारा सबको उसने चाबुक मारा लहु डुहान वो वातन सारा सारे मूख प्यास के मारे दुष्टों के आगे थे हारे दुखी दिदैसे शंभु की सबने किया पकार प्रगट हो गए शेक रही उसवन में ओकार शिवने राक्षस गन को मारा सब भग्तों के प्राण उबारा सबने कहा हमारे स्वामी हम सब चरणों के अनुगा में नाथ यही पर करो बसेरा नश्ट हो जग का घना अन्हेरा तेव मस्त शिव शंकर बोले निकली जोती नेत्रव खोले उसी लिंग में जोती समाई अगर दान सब शिव से पाए मारे गए दारू काराने उई रुष्ट गिरिजा महराने पार्वति को शिव गे समचाए राक्षस गण उत पात मचाए इसलिए राक्षस को मारा शिव बतों के प्राण उभारा उच्ट किया मैया जी बोले शिव के साथ सयंबो बोले कनकेश्वरी रूप में आई शिव के संग हिदेरा जमाई पार्वति शिव शंकर संग में है करे निवास राज इस वन में भीर भक्त की वोती भारी आये साथ संत संसारी मंदिर आदी शान है वक्तों यहां विराजे शंकर शंबो इस मंदिर के रूप है नारे नंदी नहीं है शिव के द्वारे नंदी का मंदीर है दूजां भक्त वहां पर करते पूजां बारह बर्ष बाद इस दर पे गंगा आती है काशी से कप्ला श्रमी भीड हो बारी आ जाती है दुनिया सारी एक सु आठ शिवाले इस दर अरसट दीत है बसे यहां पर दीत कुंड रिन मोचन न्यारा सासु सुने कहता जग सारा नागनात जी इस तरा प्रग्ट हुए इस ठां अक्तों की जिन पाहरे पावन अठां जागरित मंदिर से है देखो चमतार है यहाने को महासंत गोड़ा कुंपादे सिंधपुरुष उचे विचार थे सारे संत इक दिन आये उनके घर पर डेरा जमाये कीर्टन भजन हुई सत संगत दीर हुई संतों की पंगत गोरा कुंपार उठे और डोले सब की पीठ ठोक कर बोले नाम देव तू कच्चा मटका अब तक हुआ नहीं है पक्का नाम देव उस दिन जुझ लाए उठे और पंधर पुर आए द्वार बिठो बागे चिल्लाए रभु हम अब तक गुरु न पाए तेरा सेवक कच्चा मटका माया के जग में है भटका नात हमें कोई राह बताओ पेक गुरु से हमें मिलाओ वहीं प्रेर नामन में जागे शिव के चर्ण बनो अनुरागे होठा नागनात वो आए यहां विचित्र बात वो पाए पगधर नागनात के सिर पर बैठे हुए विसोबा के चर्ण नाम देव ने उने पुकारा ग्यान नष्ट क्या हुआ तुम्हारा महादेव के सिर पगधारे अच्छे नहीं विचार तुम्हारे नाम देव की बोली सुन करे बोले शिक्रवि सोबा के चल मैं निर्बल हूँ शक्ति न मुझ में ताकत नहीं है मेरे पग में आओ तुम ही से उठाओ मेरे पग को दूर हटाओ नाम देव ने पाओ उठाया पिंडी से पग दूर हटाया पाओ तली पिंडी फिर आई नाम देव की मत घबराई संत विसोबा के कदम जहां जहां पर जाई नाम देव देखे वही पिंडी चल के चाई नाम देव का मन घबराया ये कैसी है शिव की माया उनकी समझ में कुछ नाया महासंत को शीष जुकाया संत विसोबा के चर बोले कणकण में हे शंकर बोले यही ज्यान में तुमको दूँगा शत्ता भक्तिर दैभर दूँगा अंधकार से बाहर आओ चारो और प्रभु को पाओ ना मंदिर ना कोई शिवाला सभी जगह है डमरो वाला गुरु की सीख यही है जानो ये है आत्म ग्यान पह जानो पहले अपना अरतै सवारो फिर औरो की और निहारो दूर करो अपना अंधियारा उचला हो जाए जगसारा नाम देव को गुरु मिल गए उनके मन में फूल खिल गए नाम देव साहत चामत का ये विसोबा उसको पका ये थी नागनात की माया नाम देव का ग्यान जगाया संत विसोबा गुर कहलाए नाम देव उनसे गुण पाये पुरुष्व चर्णों के अनुरागी वही विसोबा लिये समाधे एक बार श्री नाम देव जी किये अर्चना महादेव की धोर मृदंग मजीरे बादे सारा संत समाज विराजे चारो और हवा में गुण जा प्रामण को ही कर रहा पूजा मंत्र भूल जाता था हर पर आवाजों की सुनके हल चल नाम देव से बोला जाओ मंदिर में मत ढोल बजाओ नाम देव जी बाहर आए दूर बैट के ढोल बजाए जिधर की रतन हो रहा गौार हुआ उस ओर पूरब का पशिम हुआ पश्चिम पूरब और ब्रामण हाल देख खबराए शीख निकल के बाहर आया कि राचरन पर नाम देव के लीला किया था महादेव ने आदर के संग उन्हे उठाया मंदिर में ले करके आया बोला अक्षमा करो हे देवा मैं अब करू आपकी सेवा नाम देव ने धीर बंधाया उस ब्रामण को फिर समझाया बोले प्रभु नहीं अन जाने चार तरफ है वो सब जाने मन में श्रत्ता भक्ति जगाओ अपने मन विश्वास जमाओ पूजा माठ भेर के माला मिलता नहीं है डमरो वाला चरणों में जब लगन लगेगी तब तेरे मन जोती चलेगी खोर अंधेरों से निकरोगे प्रभु के पत पर स्वयम चलोगे किसी रूप में प्रभु आएंगे तुम्हें पारवो कर जाएंगे नागनात की है ये बाया तुमें उन्होंने राह दिखाया नाम देव का सेवक बनके ब्रामन रहा हमेशा संग में एक दिन औरंग जेब था आया मंदिर का कुछ भाग गिराया सब मजदूर तोड़ते पत्थर रौरंग जेब खडाता उस दर घनफावणा को डाल चलाये मंदिर की दिवार गिराये जो जो तूट रहा था मंदिर क्रोध कर रहे थे शिव शंकत नागनात माया पैदाये चीते मद मक्खी मंडर आये पल पर में हो गया धेरा लाखों मद मक्खी ने खेरा सब को जंक मारती जाये चीते पाव नोच ते जाये घबरा के भागे सभी उस चंगल की ओर भागा रंग देब भी जो भागे गई चोर नागनात की पिंडी पर अब एक नाग दिखता है जब तब दूद पिलाती है सब उसको कहते नागनात की जय हो उनका दर्शन जो पा जाये उसका जुख दरित्र मिट जाये जिसका पुन्य उदय हो जाये नागनात का दर्शन पाये बड़ भागी हो तावो प्राणी जो सुनता ये अम्रतवाणी लीला नमरो धर के लारी करणा सागर है त्र पुरारी नागनात के द्वार हमेशा भीड लगी भक्तों की देखा पावन पर्व महाशिवराती इस दिन यहां करो डोयात्री कोई कावर लेकर आये गंगा जन कोई ने चड़ाये बेल पत्र और मांग धदूरा चड़े यहां पर लट्टू चोरा धूप दीप नई वेत आरती दूथ दहे मक्खन मिश्रेगी लिंग भिशेक अर्चना बंदन नत्य अहां करते हैं अर्बन ओठा नागनात के नारे गुंजा करते हैं जयकारे सारा देवनुक आ जाए चारों और जोति जल जाए सारा मंदिर स्वर्ग दिखाए बाबा नागनात मुसकाए नागनात की कृपा परस्ती पिच्चा पूरी होती सबकी नागनात से जिनको आशा कभी मिले ना उन्हे निराशा एक बार जो धारे जाया खाली उसे नहीं लोटाया अनधन जीवन का सुख सारा मिलता नागनात के गारा चपिये ओठाना गनात को कोई कभी नहीं अनात हो दुख दरित्र अभिशाप को हरिये ओठाना सजाक्रमा करते रहो तुम दिनों के नात ओ जै शिवांपारा स्वामी हरी शिवांपारा ब्रह्मा विष्न सदाशिवर अर्धा की धारा ओ जै शिवांपारा देकानन चतुरानन पंचानन राजे स्वामी पंचानन राजे अंसानन गरुडासन विष्वाहन साजे ओ जै शिवांपारा दो भुज चार चतुर भुज दस भुज ते सोहे स्वामी दस भुज ते सोहे तीनो रूप निरखता त्रिभवन जनमोहे ओम जै शिवांपारा अक्षमारा वनमारा मुंद माला धारी चंदन रिगमद सोहे धाले शशिधारी ओम जै शिवांपारा श्वेतावर पीतावर पाघावर अंगे वनिवाधंपर अंगे सनकाधिक ब्रह्माधिक भूताधिक संगे ओम जै शिवांपारा करमी श्रीष्ट कमंतरु चक्र क्रिशूल धरता जग करता जग हरता जग करता जग पालन करता ओम जै शिवांपारा द्रम्भा वेष्णु महेशा जानत अभिवेका स्वामी जानत अभिवेका प्रणवाक्षर के मधे ये दिनों मेपा ओम जै शिवांपारा प्रिगुन स्वामी जी की आरती जो कोई नर्गावे कहत शिवांप स्वामी मनवांचित खलकावे ओम जै शिवांपारा स्वामी हर शिवांपारा ग्रम्हा वीष्णु सनाशिवां अर्धांगी धारा ओम जै शिवांपारा अर्धारा प्रिग्चर्व